दोस्तों आज की वीडियो में 4K एम्पलीफायर रिपेयर करेंगे जो हमारी क्लास AB एम्पलीफायर है। तो देख सकते हैं इसकी बनावट किस तरह से की गई है। यहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर पैनल हो गया दोनों साइड का, जॉन ए और जॉन बी। और ये हमारा टोरॉइडल ट्रांसफार्मर 20 वोल्ट इनपुट और आउटपुट 100 वोल्ट यहाँ पे मिलता है। और ये हमारा कैपेसिटर बैंक जो हमारी पावर को जो है कंज्यूम करता है, स्टॉक करता है। उसके बाद हमारा पैनल पे वोल्ट जाता है, ट्रांजिस्टर पैनल पे। और इसमें जो है 2 फैन AC और इधर 2 फैन DC बाद में एडजस्ट किया गया है। और ये हमारा दोनों साइड का ड्राइवर बोर्ड है यहाँ पे। और ये हमारा स्पीकर प्रोटेक्शन हो गया। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, चलिए सबसे पहले चेक करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमें एम्पलीफायर को ऑन करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे हम स्विच को ऑन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे स्पीकर कनेक्ट है और सप्लाई देते हैं। यहाँ पे जो है हैमिंग की प्रॉब्लम बता रही है और कस्टमर का कहना है यहाँ पे हैमिंग आ रहा है और साउंड जो है चड़चड़ाहट सी आ रही है। तो चलिए सर्च करते हैं इसमें कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर को DC रेंज में रखेंगे और ब्लैक फ्रॉक जो है हमें ग्राउंड में लगा लेना है या बॉडी में कहीं भी आपको लगा लेना है। स्पीकर के ग्राउंड में या फिर बॉडी के ग्राउंड में कहीं भी आपको लगा लेना है। चलिए यहाँ पे चेक करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम वोल्ट चेक करेंगे। तो यहाँ पे आपको जो है 88 वोल्ट मिल रहा है और ये माइनस में था और प्लस में जो है 84 वोल्ट यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। और दूसरी तरफ देखते हैं, देखिए दूसरी तरफ 88 वोल्ट और फिर 88 वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए जो है यहाँ पे कुछ वोल्ट हमें कम मिल रहा है। यहाँ पे 84 वोल्ट जो यहाँ पे कुछ कम वोल्ट मिल रहा है। यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए 88 वोल्ट मिल रहा है और यहाँ पे 84 वोल्ट मिल रहा है। तो इस वोल्ट में हमें डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो वोल्ट है इसमें डिस्टेंस है, तो ये हमारा होना नहीं चाहिए। बिल्कुल प्रॉपर और बराबर वोल्ट हमें यहाँ पे मिलना चाहिए, क्योंकि एक साइड जो हमारा बिल्कुल सही वोल्ट है और एक साइड हमारा जो है वोल्ट में जो है प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हम चेक करेंगे इसी वोल्ट को, प्रॉब्लम और कहीं नहीं है, ना ही बोर्ड में है और ना ही और कहीं, सिर्फ यहाँ पे इसकी वोल्ट में प्रॉब्लम है, जिसके कारण यहाँ पे जो है हमिंग आ रही है और साउंड में जो है ज़्यादा लोड देने के बाद चड़चड़ाहट सी आवाज़ आ रही है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम ये जो है कैपेसिटर चेक करेंगे। और यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये कैपेसिटर भी हमारा यहाँ पे हिल डुल रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो हो सकता है इसका भी प्रॉब्लम, तो इसका ही प्रॉब्लम मेरे ख्याल से है। तो ये प्रॉब्लम हैमिंग का जो है कैपेसिटर का ही लग रहा है। देखिए यहाँ पे हम कुछ अब जो यहाँ पे हैमिंग नहीं कर रहा है, तो ये प्रॉब्लम जो है कैपेसिटर का है। चलिए यहाँ पे इस कैपेसिटर पैनल को बाहर करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम इसे देखते हैं क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण यहाँ पे ये हैमिंग कर रहा है और ये कैपेसिटर जो है हिल डुल रहा है। चलिए यहाँ पे एम्पलीफायर को ऑफ कर लेते हैं। चलिए अब यहाँ पे चेक करते हैं। हम इसे जो है खोलेंगे, उसके बाद चलिए गाइस यहाँ पे हम इसे कैपेसिटर पैनल को जो है खोल लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम इसे सर्च करते हैं कहाँ पे दिक्कत है। तो ये कोई बड़ा फॉल्ट नहीं है, तो आप इसे जो है आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ आपको थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। और अगर आप मैकेनिक हैं, आप इसके बारे में नहीं जानते हैं, तो आज आपको जो यहाँ पे मालूम भी पड़ जाएगा कि ये कैपेसिटर का फॉल्ट था। तो और किसी एम्पलीफायर में आए तो आप सीधा कैपेसिटर चेक करें या चेंज करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नट बोल्ट को खोल लेते हैं। सो गाइस हमने यहाँ पे जो है कैपेसिटर पैनल खोल लिया है। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा पिन जो है बिल्कुल अलग हो चुका है, जिसके कारण यहाँ पे प्रॉपर वोल्ट नहीं मिल रहा होगा। तो ये हैमिंग के कारण जो है यहीं से बन रही थी और आपका आउटपुट लोड भी सही से यहाँ पे नहीं मिलता होगा, जिसके कारण यहाँ पे आउटपुट लोड भी सही से नहीं मिल रहा होगा। तो प्रॉब्लम यहीं पे है। चलिए यहाँ पे इसे निकाल कर इसे फिर से साफ़ करके लगाते हैं और इसमें जो है अच्छी तरह से हम सोल्व कर देंगे ताकि ये फिर यहाँ पे ये प्रॉब्लम ना आए। चलिए यहाँ पे इसे हम बाहर करते हैं।
अगर कैपेसिटर आपका सही है तो इसको जो है इसी तरह से पिन को साफ़ कर लेना है और इसे फिर से हमें यहीं पे लगा लेना है, डाल लेना है। देखिए कि हमें अच्छी तरह से साफ करके लगा लेना है। तो यहाँ पे हम इसे लगा लेते हैं और थोड़ा सा ग्लू डाल देते हैं ताकि ये हिले डोले नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा मैक्सो ग्लू का यूज कर रहे हैं सॉल्यूशन। चलिए अब इसे हम लगाकर अच्छी तरह से सोल्ड कर दें। चलिए यहाँ पर इसे हम लगा लेते हैं और फिर से जो है इसका सोल्डरिंग जो है हमें अच्छी तरह से कर लेंगे। और आपके पास अगर इस तरह का वायर मोड़ा हुआ लिपटा हुआ अगर है तो आप यहाँ पे डाल दें या फिर वायर से लपेट के यहाँ पे लगा लें, ताकि होता कि यहाँ पे आपकी जो है कैपेसिटर की पिन जो है, इससे होता क्या है आपकी कैपेसिटर की पिन जो है अच्छी तरह से मजबूत रहती है, जल्दी यहाँ पे डैमेज नहीं होती है। तो यहाँ पे हम इसे डाल लेंगे और आपके पास अगर नहीं है इस तरह का तो आप वायर लगा के किसी पतली से पेचकस पे लेपिट कर और यहाँ पे इस तरह से बना लें और यहाँ पे इसे लगा लें। इस कैपेसिटर में बढ़िया से सोल्ड कर लेना है वायर डाल के, और जो भी कैपेसिटर का प्रिंट लूज होगा उसमें भी वायर डाल के सोल्ड कर लीजिएगा। तो गाइस चलिए सोल्ड कर लेते हैं बढ़िया से, आप भी बढ़िया से कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। इस कैपेसिटर में मैंने सोल्ड कर लिया है। अगले जो भी कैपेसिटर का प्रिंट लूज होगा उसमें भी आप इसी तरह का वायर डाल के सोल्ड बढ़िया से कर लीजिए। आज हमने यहाँ पे कैपेसिटर को जो है अच्छी तरह से सोल्व कर लिया है। चलिए अब यहाँ पे बोर्ड की कंडीशन देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर को ऑन करना है, तो इधर 90 वोल्ट और दूसरी तरफ 90 वोल्ट और यहाँ चेक करते हैं दूसरे पैनल पे, यहाँ भी 90 वोल्ट, तो यहाँ भी 90 वोल्ट। तो वोल्ट हमारा जो है बिल्कुल सही है, अब कहीं से दिक्कत नहीं नज़र आ रहा है। चलिए यहाँ पे एक बार लेते हैं और जो हमारा हैमिंग था वो भी अब यहाँ पे जो था वहीं से था, यहीं पे इस वीडियो